पैनासोनिक स्मार्ट वीडियो 1 एंड 2 लॉक लगाया। ये स्टार्ट हो रहा है। VL_MN74। ये आ गया हमारा डिस्प्ले। लॉक 1 है, लॉक 2 है। इसकी सेटिंग जैसे कि भी आपको नहीं आता है और सेटिंग करना है तो जनरल में जाके ISO यहाँ पे WLAN या केबल जैसा भी हो आपको नेट देना हो सिलेक्ट कर सकते हैं। और डोरबेल सेटिंग करने के लिए 1 2 3 4 ओके। यहाँ पे आ रहा है डिवाइस इंफॉर्मेशन वीडियो डोरबेल। ये डोरबेल है, डोरबेल 1। सारा डिटेल आपको इस पर IP और इनेबल डिसेबल सारा आपको शो हो जाएगा। हमने सिंगल बेल लगाई है तो सिंगल बेल यहाँ पे चालू है। कार्ड अगर आप कार्ड रजिस्टर करने हैं पैनासोनिक के तो यहाँ पे कार्ड होगा डोर 1 करके आप कार्ड लगाएंगे। यहाँ पे ऐड करेंगे, कार्ड करेंगे, आपके कार्ड सारे शो हो जाएंगे। जैसे ऐड करेंगे वहाँ पे टच करेंगे आउटडोर पे, आपके कार्ड सारे ले लेगा।